प्रिंसिपल GWT कॉलेज प्रोफेसर आरती दीक्षित मैम, डॉक्टर रश्मिधर मैम डीन एजुकेशन एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ टीचर एजुकेशन DAV PG कॉलेज देहरादून, डॉक्टर सविता रावत मैम एसोसिएट प्रोफेसर एंड प्रेसिडेंट CTEF उत्तराखंड चैप्टर, डॉक्टर सुरेश पचौरी सर सेक्रेटरी CTEF उत्तराखंड चैप्टर. आई ऑल्सो वेलकम माई सीनियर्स एंड कुलीग्स डॉक्टर पूनम मिश्रा मैम, डॉक्टर उषा पाठक मैम, डॉक्टर रूपाली बहल मैम एंड मिस्टर संदीप कुमार जी फ्रॉम DAV PG कॉलेज, डॉक्टर विनीता चौधरी मैम द कन्वीनर ऑफ द इन्वाइटेड टॉक सीरीज, डॉक्टर सुहासिनी श्रीवास्तवा मैम, डॉक्टर अर्चना सिंह मैम, डॉक्टर रितु जंगवाल मैम, डॉक्टर शोभा मैम, डॉक्टर नीरजा अंतिवान मैम एंड डॉक्टर चेतना थापा मैम फ्रॉम GWT कॉलेज देहरादून. आई ऑल्सो वेलकम डॉक्टर विनीता वशिष्ठ द प्रिंसिपल नालंदा कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड अदर फैकल्टी मेंबर्स मिसेस मीनाक्षी रावत, डॉक्टर शिल्पी नेगी, डॉक्टर भास्वती मलाकार मैम एंड मिस अनुपमा बिजलवान मैम. दे ऑल आर फ्रॉम द फैकल्टी ऑफ नालंदा कॉलेज ऑफ एजुकेशन. बीएड के विद्यार्थी महान भारतीय दार्शनिकों के जीवन से प्रेरित हो सकें, उनके शिक्षा दर्शन एवं शिक्षा के क्षेत्र में किए गए अथक प्रयासों को सुन सकें, उनके बारे में जान सकें और उनसे प्रेरणा लेकर शिक्षा क्षेत्र की ओर समर्पण का भाव विकसित कर सकें, इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर शिक्षक दिवस को एक 4 दिवसीय आमंत्रित व्याख्यान श्रृंखला के रूप में आयोजित करने का प्रस्ताव जो है और निर्णय जो है ये हम 3 महाविद्यालयों के शिक्षक शिक्षा विभाग ने लिया है और इसमें CTEF जो है काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन फेडरेशन उत्तराखंड शाखा ये हमारे प्रमुख सहयोगी हैं. आज का जो व्याख्यान माला का द्वितीय दिवस है इसमें मैं सादर आमंत्रित करती हूँ हमारी विभागाध्यक्षा डॉक्टर रश्मिधर मैम का कि वे अपने अध्यक्षीय भाषण के रूप में विचार प्रस्तुत करें. आदरणीय मैम. थैंक यू रीना मैम. और मेरा ये अध्यक्षीय भाषण जो है इंग्लिश में मैं प्रेजेंट करने जा रही हूँ एंड आई होप इट विल रीच टू ईच एंड एवरीवन. मायसेल्फ डॉक्टर रश्मिधर हेड एंड डीन डिपार्टमेंट ऑफ टीचर एजुकेशन DAV PG कॉलेज देहरादून वेलकम यू ऑल टू द लेक्चर सीरीज organized to discuss the topic relevance of various philosophical thoughts in the present educational scenario. This lecture series is organized to celebrate the Teachers' Day, which falls every year on 5th of September. I specially welcome, I don't know whether sir has joined or not, anyways, I specially welcome Dr. Ajay Saxena, Principal, DAV PG College, Dehradun, Professor Aarti Deekshit, Principal, DWT College, Dehradun, Dr. Savita Rawat, President, CTEF, Uttarakhand Chapter, Professor Suresh Pachauri, Secretary, CTEF, Uttarakhand Chapter, Dr. Vinita Vashisht, Principal, Nalanda College of Education, and Dr. Rekha Ojha, Ma'am, main speaker of the day, Assistant Professor, Vishwabharati University, Shantiniketan. I welcome all the faculty members and students of DAV PG College, DWT College, and Nalanda College. I appreciate Dr. Reena Unyal Tiwari and Dr. Vinita Chaudhary for taking the initiative to organize this lecture series and gave this final shape to it with the help of Dr. Suhasini Srivastava, ma'am of DWT College, Dehradun. I extend my gratitude to Dr. Savita Rawat, ma'am, President, and Professor Suresh Pachauri, Secretary, CTEF, Uttarakhand Chapter, for providing platform to enable more than 200 students to be benefited by these lectures. Today, we are assembled here
to discuss the philosophical thought of Gurudev Rabindranath Tagore. He was a poet, writer, composer, philosopher, social reformer, painter, and above all, an educationist. He was born on 7th May 1861 in Kolkata. He was the youngest son of Sri Devendranath Tagore and Sarada Devi. His most of education was done at home. He believed in self-study. At the age of 17 years, he was sent to England to study law. He was born and brought up in an atmosphere of three revolutionary movements. These were religious reform movement started by Raja Ram Mohan Roy, the founder of Brahm Samaj, the literary revolution pioneered by Bengali novelist Bankim Chandra Chatterjee, and the Indian National Movement protesting the political and cultural dominance of the West. He is regarded as the outstanding creative artist of early 20th century. In 1913, he was the first non-European writer to receive the Nobel Prize for Literature for his work Gitanjali. In 1915, British government awarded him Knighthood Award, which he returned in 1919 after Jallianwala Bagh massacre. He wrote our national anthem, Jan Gan Man. He was an icon of Indian culture. He wrote 200 stories, 14 novels, published more than 40 plays, 60 volumes of verse consisting of many poetic forms. His song collection had more than 2,000 songs. His recorded conversations with his contemporaries, such as Albert Einstein and H.G. Wells, shows his brilliance. In 1940, Oxford University awarded him with Doctorate of Literature. Along with his many-sided literary activities, he had interest in social reforms. In 1901, he started an experimental school at Shantiniketan, and in 1921, Vishwa Bharati University at Shantiniketan, where he tried his Upanishadic ideals of education. The basis of Tagore's philosophical thought is Upanishads. He had firm faith in the concept of Satyam Shivam Sundaram. Gurudev Tagore recognized God as a human form and has accepted that he can be attained through humanism. Gurudev had profound love for nature, and he had accepted nature as a great and lively teacher. According to Gurudev Tagore, self-realization can be possible by world unity. He opined that Western ideals should not be followed blindly, rather should be tested before accepting them. According to him, the highest education is that which makes our life in harmony with all existence. Sa vidya ya vimuktya. Education is what emancipates. On 7th August 1941, he went on the heavenly abode. His contributions have immense impact on all aspects of Indian culture, education, and on life of various sects of society, including women. Gurudev Rabindranath Tagore ke Bharatiya Sanskriti tatha samaj ke liye kiye gaye yogdan ko hum भूल कर भी भुला नहीं सकते. धन्यवाद. थैंक यू सो मच एचओडी डॉक्टर धर मैम फॉर प्रेजेंटिंग श्री रविंद्रनाथ टैगोर्स लाइफ स्केच इन अ वेरी शॉर्ट टाइम एंड आई एम श्योर स्टूडेंट्स मस्ट हैव मेड एन इम्प्रेशन ऑफ एन इंडिविजुअल हु वर्क्ड सो टायरलेसली एंड ही वाज सो मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी.
दर्शन का अर्थ होता है देखना, दृश्यते अनेन इति दर्शनम, जिसके द्वारा सत्य के दर्शन किए जाएं वही दर्शन है। एंड अकॉर्डिंग टू डॉक्टर राधाकृष्णन, फिलोसॉफी इज ए लॉजिकल इंक्वायरी इनटू द नेचर ऑफ रियलिटी। बटलर ने भी कहा है कि दर्शन शैक्षिक प्रक्रिया के लिए एक पथ प्रदर्शक का कार्य करता है, और संसार के जो महान दार्शनिक हैं वो महान शिक्षा शास्त्री भी हुए हैं। हम सभी के लिए बड़ा सौभाग्य का विषय है कि हमारे बीच में आज आमंत्रित वक्ता के रूप में, सब्जेक्ट एक्सपर्ट के रूप में डॉक्टर रेखा ओझा उपस्थित हैं, जो कि स्वयं विश्व भारती विश्वविद्यालय से संबंधित हैं। मेरा विशेष अनुरोध है डिपार्टमेंट ऑफ टीचर एजुकेशन डीएवी पीजी कॉलेज देहरादून के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर उषा पाठक से कि वो आमंत्रित वक्ता का एक संक्षिप्त परिचय सभी प्रतिभागियों को दें। डॉक्टर उषा पाठक मैम। नमस्कार, यहाँ उपस्थित सभी विद्वजनों को मेरा नमस्कार। सर्वप्रथम भाद्रपद मास की इस मनोरम सांधिकालीन बेला में, गुरु दिवस श्रृंखला के द्वितीय दिवस में, जानी मानी शिक्षाविद डॉक्टर रेखा ओझा जी को आमंत्रित करने एवं इस मंच पर मुझे उनका स्वागत करने का सुअवसर प्रदान करने के लिए मैं डॉक्टर उषा पाठक डीएवीपीजी कॉलेज आयोजन समिति का हार्दिक धन्यवाद व्यक्त करती हूँ। महिला समानता एवं सशक्तिकरण जैसे मुद्दे में हम जो भी गोष्ठियां आयोजित करते हैं, दरअसल उनका प्रयोजन महिला को सशक्त बनाना नहीं है, वरन महिला तो अपने आप में ही सशक्त की मिसाल है। इन सभी चर्चाओं का मकसद तो समाज के उस दृष्टिकोण में बदलाव लाना है जो महिला को कमजोर समझने की भूल करते हैं, और स्वयं प्रेरणा स्वरूप डॉक्टर ओझा जी हमारे सामने उपस्थित हैं। आज हम सभी यहाँ एक जानी मानी वक्ता डॉक्टर रेखा ओझा जी के वक्तव्य को सुनने के लिए एकत्रित हुए हैं, जो हम सबके साथ महिला समानता एवं गुरुदेव टैगोर के शैक्षिक विचार से हम सभी को अवगत कराएंगी। डॉक्टर ओझा संप्रति विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन के दर्शन शास्त्र एवं तुलनात्मक धर्म विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं। शांति निकेतन जो एक केंद्रीय विश्वविद्यालय एवं विश्वविख्यात एक प्रमुख संस्थान है, डॉक्टर रेखा ओझा जी का शांति निकेतन से जुड़ा होना अपने आप में श्रेष्ठ उपलब्धि रखता है। आप नारीवादी दर्शन एवं लिंग अध्ययन, फिल्म अध्ययन, आध्यात्मिक दर्शन और सामाजिक दर्शन के क्षेत्र में एक अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त अकादमिक वक्ता एवं शिक्षिका हैं। नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी शिलोंग से पीएचडी करने के साथ साथ आपको शिक्षा और उद्योग दोनों क्षेत्रों में 15 वर्षों का स्वर्णिम अनुभव है। आप वर्तमान में भारतीय दार्शनिक अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा वित्त पोषित एक प्रमुख परियोजना भारत में कारावास का विकल्प एक नैतिक परिप्रेक्ष्य पर एक मुख्य अन्वेषक के रूप में कार्यशील हैं। आपने कई किताबें लिखी हैं और आपके लेख कई राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त अकादमिक जर्नल में प्रकाशित हो चुके हैं। आपकी 5 महत्वपूर्ण किताबों को मैं जरूर यहाँ पे रखना चाहूंगी ताकि सब जाने। सबसे पहली किताब है आपकी विमेंस राइट इन इंडिया, अ फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव, द कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वलिटी इन ह्यूमन एंड जेंडर राइट डिस्कोर्स, दलित वुमेन इन इंडिया, इंटरसेक्स आइडेंटिटी एंड एथिकल पर्सपेक्टिव, वुमेन एंड चाइल्ड ट्रैफिकिंग इन इंडिया। साथ ही साथ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनारों में भी आपके कई शोध पत्र प्रस्तुत किए गए हैं। आपकी उपलब्धियां एवं विषय वस्तु के बारे में समसामयिक ज्ञान, निश्चित रूप से आपका वक्तव्य आज हम सभी के दृष्टिकोण में सकारात्मक परिवर्तन लाकर समाज में अपेक्षित बदलाव लाने के लिए उचित मार्गदर्शन करेगा। पंछी ने जब जब किया पंखों पर विश्वास, दूर दूर तक हो गया उसका ही आकाश। इन्हीं शब्दों के साथ मैं माननीय डॉक्टर रेखा ओझा जी को मंच पर सादर आमंत्रित करती हूँ, प्लीज मैम। धन्यवाद, थैंक यू सो मच फॉर दिस वेरी हार्टफुल इंट्रोडक्शन। और मैं सबसे पहले मैं बहुत बहुत आभारी हूँ इस पूरे टीम का जिन्होंने ये ऑर्गेनाइज किया है, और अ वेरी स्पेशल थैंक्स टू डॉक्टर विनीता चौधरी जिन्होंने बहुत बार मुझे कांटेक्ट किया और उन्होंने
रिक्वेस्ट किया कि मैं आऊं, टाइम का कुछ इधर उधर था, बट आई एग्रीड बिकॉज जब भी टैगोर के ऊपर कुछ बोलना होता है तो आई ऑलवेज फील डिलाइटेड कि हाँ बोला जाए दूसरे जगह से टाइम निकाल के. सो इट इज इट्स माई प्लेजर इन फैक्ट टू बी हियर अ पार्ट ऑफ अ स्पीकर. आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू डॉक्टर उषा पाठक, डॉक्टर रीना तिवारी, डॉक्टर रश्मिधर, डॉक्टर पूनम भंडारी और भी कई नाम, सारे नाम जो इसमें जुड़े हुए हैं मैं नाम नहीं ले पा रही हूँ सबका, बट आई एम वेरी मच थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू एंड इट्स रियली अ ग्रेट प्लेजर फॉर मी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस और दिस श्रृंखला, जिसे वर्णमाला श्रृंखला या फिर क्या नाम दिया है आपने काइंडली, व्याख्यान वाला. थैंक यू सो मच. एंड अब मैं सीधे अपने वक्तव्य पर आती हूँ. जैसा कि डॉक्टर रश्मिधर ने टैगोर के बारे में, उनकी उनके जन्म के बारे में बहुत कुछ बताया है, तो शी हैज ऑलरेडी इंट्रोड्यूस्ड हिम एज अ ग्रेट स्कॉलर, सो आई विल ट्राई नॉट टू रिपीट. एंड सेकेंडली मुझसे कहा गया है कि मैं हिंदी में बोलूँ, तो आई ट्राई टू स्पीक इन हिंदी, एंड अगर बीच बीच में बाइलिंगुअल हो जाए तो आई होप एवरीबॉडी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड, सभी समझ पा रहे होंगे. तो जैसा कि हमने सुना, रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म 7 मई 1861 को कोलकाता में जोरा साको ठाकुरबाड़ी में हुआ. उनके पिता को हम जानते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर, और माता का नाम भी हमें पता है शारदा देवी है. अपनी माँ के 13 संतानों में से सबसे छोटे थे, और तभी जब वो बहुत छोटे थे तभी उनकी माँ का देहांत हो गया था, और चूंकि उनके पिता अक्सर यात्रा से बाहर आया जाया करते थे, इसलिए ज्यादातर उनका लालन पालन जो है वो नौकरों चाकरों द्वारा ही किया गया. तो कह सकते हैं कि बचपन से ही टैगोर को अपनी माँ का या पूरी तरह से अपने पिता का वो अटेंशन जो है वो नहीं मिल पाया. तो कहीं ना कहीं ये इस अटेंशन का उनके जो इमोशन पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा, और शायद यही कहीं ना कहीं रीजन होगा कि वो इतने बड़े लेखक, इतने भावुक लेखक के रूप में हमारे सामने आए. टैगोर अपने उनके परिवार में, जैसा कि हम सब जानते हैं, नवजागरण के अग्रस्थान पर उनका परिवार रहा था, जहाँ पत्रिकाओं का प्रकाशन, थिएटर, बंगाली और पश्चिमी गीतों की प्रस्तुति अक्सर हुआ करती थी. उनके घर का माहौल किसी विद्यालय से कम नहीं कह सकते हैं. पारंपरिक शिक्षा पद्धति उन्हें बिल्कुल नहीं भाती थी, जैसा हमने सुना, और यही वजह है कि शांति निकेतन, जब आप लोग आएंगे तो आप देखेंगे कि आज भी शांति निकेतन में जो स्कूल है वो पेड़ के नीचे है, पेड़ के नीचे एक चबूतरे के तरह बनाया गया है जिसके नीचे बच्चे बैठते हैं और पढ़ते हैं स्कूल लेवल. वहाँ चार दीवारों में जैसे क्लासरूम्स होते हैं, वो क्लासरूम्स आपको नहीं मिलेंगे. एक दो क्लासरूम है, अगर बारिश कभी हो गई तो बच्चे क्लासरूम के अंदर बैठते हैं, लेकिन सारे क्लासेस आपको पेड़ के नीचे ही दिखेंगे, जहाँ टीचर अपना बोर्ड लगाए हैं और वो एकदम ओपन स्कूल जिसको कहते हैं. तो चूंकि टैगोर को खुद इस तरह से बंधनों में पढ़ना पसंद नहीं था, तो उन्होंने शांति निकेतन जब स्कूल अपनी बनाई, तब उन्होंने बिल्कुल इसी आधार पर बनाया कि बच्चे कभी बंधन में ना रहे. लेकिन हाँ, यूनिवर्सिटी लेवल जब हुई तब, अब तो क्लासरूम्स हैं, लेकिन स्कूल आज भी आपको बिल्कुल ओपन स्कूल मिलेंगे, बहुत ही फ्री इन्वायरमेंट, बच्चे हंसते खेलते पढ़ते दिखेंगे आपको. पारंपरिक शिक्षा पद्धति जैसा कि हम जानते हैं उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद था. उनके भाई हेमेंद्रनाथ उन्हें पढ़ाया करते थे. हालांकि औपचारिक शिक्षा उनको इतनी नापसंद थी कि जब उनका एडमिशन कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज में हुआ तो वह सिर्फ एक दिन ही गए प्रेसिडेंसी कॉलेज. उनके पिता द्रविंद्रनाथ उन्हें बैरिस्टर बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने रविन्द्रनाथ को शायद 1878 में इंग्लैंड भेजा. उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में लॉ की पढ़ाई के लिए दाखिला तो लिया, लेकिन उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और शेक्सपियर और कुछ दूसरे साहित्यकारों की रचनाओं का स्वाध्ययन किया. फिर 1880 में बिना लॉ की डिग्री लिए ही वो बंगाल वापस आ गए, क्योंकि उन्हें पढ़ना लिखना बिल्कुल नहीं पसंद होता था. टैगोर एक विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार और दार्शनिक, इन सब रूपों में हमने टैगोर को देखा है, और महात्मा गांधी ने टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी, ये भी हम जानते हैं.
रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वह नोबेल पुरस्कार पाने वाले, जैसा कि हम सब पता ही है कि एशिया और साहित्य में नोबेल पाने वाले पहले और यूरोपीय हैं। वह दुनिया के अकेले ऐसे कवि हैं जिनकी रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान है, भारत का हम जानते हैं जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला, ये भी उन्हीं की देन है। गुरुदेव, हम यहाँ जब भी टैगोर कहते हैं तो टैगोर बहुत कम लोगों के मुंह से निकलता है, हम हमेशा उनको गुरुदेव के नाम से ही सम्मानित करते हैं। साल 1891 से लेके 1895 तक उन्होंने ग्रामीण बंगाल के पृष्ठभूमि पर आधारित कई लघु कथाएं, उनके जीवन को के अंतिम दशक में टैगोर ने सामाजिक तौर पर बहुत अपने आप को सक्रिय बनाया और इन लघु कथाओं के माध्यम से सामाजिक बुराइयों को बहुत ही सुंदर ढंग से उभारा उन्होंने। इस दौरान उन्होंने 15 गद्य पद्य कोश और कह सकते हैं कि कई साहित्य के माध्यम से मानव जीवन के कई पहलुओं को उन्होंने उजागर किया। अधिकतर लोग उनको एक कवि के रूप में ही जानते हैं, परंतु वास्तविक में अगर देखा जाए तो वो सिर्फ कवि ही नहीं थे। कविताओं के साथ साथ उन्होंने कई उपन्यास, लेख, लघु कहानियां, यात्रा वृतांत, ड्रामा और हजारों गीत भी लिखे। टैगोर की रचनाओं में महिलाओं का जो दर्द है उसको उन्होंने बखूबी पेश किया है, और साथ ही टैगोर की रचनाओं को पढ़कर ये हम पूरी तरह से एहसास, हमें फीलिंग आ सकती है कि वो अपने समय से बहुत आगे का सोचते थे। उनकी सोच बिल्कुल पश्चिमी, जो सोच हम कह सकते हैं उस पश्चिमी सोच से भी आगे की थी। जो जब हम देखेंगे कि उन्होंने किस तरह से अपने नाटकों में महिलाओं को चित्रित किया है, तब हम इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी सोच बिल्कुल अपने समय से बहुत बहुत आगे की थी। उन्होंने महिला उत्थान की बातें की, टैगोर की रचनाओं में महिलाओं को हमेशा एक सशक्त रूप में दिखाया गया। उनकी कहानियों में महिलाओं को अपनी इच्छा से जीवन जीने की और पुरुष प्रधान समाज में अपनी पहचान बनाने की जो एक एक कह सकते हैं महिलाओं में जो एक जोश रहता है, उस जोश को उन्होंने पूरी तरह से प्रकाशित किया है। तो आज मैं ये चाहूँगी, जब मैंने सुना कि ये वुमेन्स कॉलेज है तो मुझे लगा कि वैसे टैगोर ने तो नेशनलिज्म के ऊपर और भी बहुत सारी उनकी फिलॉसफीज हैं, लेकिन मुझे लगा कि ये क्यों ना यहाँ अगर ये वुमेन्स कॉलेज है तो इसमें महिलाओं के बारे में बात किया जाए, जिससे कि जो हमारे स्टूडेंट हैं उनके ऊपर भी इसका प्रभाव पड़े, वो भी जाने कि टैगोर किस तरह अपने ख्यालों में महिलाओं को किस तरह वो देखना चाहते हैं, किस तरह एक समाज बने और उस समाज में महिला किस तरह से सशक्त बने, जो उन्होंने अपनी कहानियों द्वारा प्रकाशित किया। तो यहाँ मैंने उनकी कुछ उपन्यास, कुछ कहानियाँ ली हैं और उसमें से कुछ महिला पात्रों को भी लिया है, जिसके द्वारा हम देख सकते हैं कि वो क्या चाहते थे। एक्चुअली वो व्हाट ही वांट्स टू बी अ वुमन। तो भारतीय संदर्भ में जब भी हम देखने जाते हैं तो हम रामायण की बात करते हैं, हम महाभारत की बात करते हैं, पुराण की बात करते हैं, वहां से हम सीता और सावित्री का मॉडल ले आते हैं और कहते हैं कि हमारी महिला हो तो सीता सावित्री जैसी मॉडल की हो। इस नैतिक मॉडल के प्रोटोटाइप की भूमिका के बाद एक महिला को फिर माँ, एक दयालु बहन, एक शांत पीड़ित सहनशील पत्नी के रूप में मूल्यांकन किया जाने लगा। प्राचीन युग में भारतीय संस्कृति और समाज के संदर्भ में महिलाओं के पास प्रारंभिक वैदिक काल के दौरान सभी क्षेत्रों में पुरुषों के साथ समान समान अधिकार पाए जाते हैं। जब हम प्राचीन ग्रंथ को पढ़ते हैं, हम देखते हैं कि किस तरह पुरुषों के साथ वो कंधा से कंधा मिलाती थी। हमारे पास गार्गी का एग्जाम्पल है, मैत्रेय का एग्जाम्पल है, लेकिन ये स्थिति भारत के मध्यकाल में बदलनी शुरू हो गई। भारत के मध्य युग में महिलाओं को कम से कम महत्वपूर्ण माना जाने लगा। इसका भी एक रीजन है, जैसे इस्लामी और ईसाई जैसी विदेशी संस्कृतियां भारतीय संस्कृतियों को प्रभावित करती गई, जो महिलाओं की स्थिति में गिरावट का कारण बनी। अपनी रक्षा के लिए भारतीय महिलाएं पर्दा सिस्टम का उपयोग शुरू हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप उनकी स्वतंत्रता प्रतिबंधता होने लगी। लोग लड़कियों को बोझ मानने लगे। सती, जौहर, देवदासी का रिवाज शुरू हो गया। कुछ रूढ़िवादी परंपराओं को भी महिलाओं का शोषण करने का मुख्य कारण माना गया। हालांकि कभी कभी ये अभ्यास भारत के दूसरे अलग अलग हिस्सों में भी लागू होने लगा।
यह ध्यान रखना आवश्यक है कि आधुनिक युग में आज भी पर्दा व्याप्त है और ये पर्दा परंतु जब हम देखते हैं तो वो उसी समय का नतीजा है। समाज भारतीय मध्यकाल में पितृसत्तात्मक सिद्धांतों और संस्कृतियों की दृढ़ता से पालन करने लगा। महिलाओं में नागरिक अधिकार लगभग लगभग खत्म होते गए। पुरुष प्रभुत्ता ने अपनी स्थिति पर नियंत्रण रखना शुरू कर दिया। महिलाओं की स्वतंत्र इच्छा को नियंत्रित कर दिया गया। उनके व्यक्तित्व को छुपाए जाने लगा। जहां एक और भारतीय संस्कृति अनुष्ठानों में महिलाओं के पास दूसरी जगह कह सकते हैं सेकेंडरी स्टेटस जो है वो होने लगी। मनुष्य द्वारा पवित्र अनुष्ठान करने में बहुत ही पुरुष की भूमिका महत्वपूर्ण मानी जाने लगी। पुरुष वर्चस्व वाले समाज में पुरुष पत्नियों को कह सकते हैं एक नियंत्रण के रूप में, जैसे कि हर चीज़ में एक कंट्रोलिंग पावर, प्राइमरी स्टेज फॉर द मेल एंड द सेकेंडरी फॉर द फीमेल वाली पावर चली आई समाज में। पति पत्नियों जैसे पत्नियों पर वैवाहिक जीवन में कई परंपराओं में उन पर अधिकार करना, परंपरागत रूप से यह माना जाने लगा कि पत्नियां शारीरिक और भावात्मक स्तर पर कमजोर होती हैं। यहाँ तक कि पति भी वैवाहिक जीवन में भी छोटी छोटी गलतियों के कारण पत्नी का अपमान करने। हेलो, आ रही है हमारी आवाज? आ रही है, कैन यू हियर मी? जी मैम, बहुत अच्छा। ओके, फिर पत्नी भी छोटी छोटी बातों में अपने पति का अपमान करने से नहीं चूकने लगे, क्योंकि समाज की स्थिति ही कुछ ऐसी थी। यहाँ एक तरह जब हम उस समाज को देखते हैं और पहले वाले समाज को देखते हैं और आज के समाज को जब हम देखते हैं तो हमें डिफरेंसेस काफी दिखता है, विरोधाभास जिसको कह सकते हैं, वो डिफरेंसेस हम देख पाते हैं। आधुनिक समय में महिलाओं ने भारतीय संविधान के अनुसार समान अधिकार प्राप्त किए हैं। हम ये ग्राउंड रियलिटी पे नहीं जा रहे हैं, लेकिन अधिकार की जब बात करते हैं, संवैधानिक अधिकार की जब हम बात करते हैं, तो वो हम देखते हैं कि इट इज बीन गिवन टू मेल एंड फीमेल इक्वली। लेकिन जब ग्राउंड रियलिटी में आते हैं तो वहाँ डिफरेंसेस हैं, लेकिन ये तो नहीं है कि संविधान ने अधिकार नहीं दिए हैं। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि रियलिटी यही है कि संविधान ने अधिकार दिए हैं, समान अधिकार दिए हैं, लेकिन निश्चित रूप से उन्हें सामाजिक जीवन में अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करना पड़ता है। यद्यपि महिलाओं ने खुद को पुरुष के बराबर माना है, लेकिन उन्हें वैवाहिक जीवन में समान विशेषाधिकार के लिए अभी भी प्रयास करना है, करते हैं, संघर्ष करना पड़ता है। भारत की बात जब हम करें तो महिलाओं को दिन प्रतिदिन जीवन जीने के लिए कई बुराइयों का सामना करना पड़ता है। आधुनिक सभ्यता में महिलाओं ने कई तरीकों से आज़ादी हासिल की है, जैसे उन्हें सीखने की स्वतंत्रता का अधिकार और महिलाओं को शिक्षित करने के दृष्टिकोण में समुदाय सशक्त है। इसलिए यह कहा जा सकता है कि मध्य युग की तुलना में आधुनिक युग में महिलाओं की स्थिति में सुधार हुई है। फिर भी महिलाओं से संबंधित कुछ समस्याएं आज भी हैं, जिसे रविन्द्रनाथ टैगोर को पूरी तरह से समाज में महिलाओं की स्थिति का अच्छे से उन्हें ज्ञान था, उन्हें पता था, और उनका जीवन महिलाओं के साथ बहुत बीता है। जैसे उनकी भाभी थी, माँ है, भाभी है, और भी उनके जितने रिश्तेदार हुए महिलाओं के साथ वो ज़्यादा क्लोज रहा करते थे। इसलिए तो लगभग सभी महिला पात्रों को पारंपरिक भूखंडों में प्रस्तुत उन्होंने किया है, लेकिन सभी बहुत ही मजबूत है। पारंपरिक भूखंडों में रहते हुए वो महिलाओं की मजबूती को दिखाते हैं। महिलाओं की मुक्ति के लिए उनका अभियान अपने समय से जो कह सकते हैं कि बहुत आगे का है। हिज थिंकिंग वॉज वेरी हाई लेवल थिंकिंग इन टर्म्स ऑफ व्हेन इट कम्स टू वुमेन्स इमेंसिपेशन। इसलिए उनके काम में महिलाओं के चित्रण को समाज में उनके सबसे महत्वपूर्ण योगदान में से, जैसा मैं मानती हूँ कि उनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान महिलाओं के उत्थान में रहा है। अब मैं चाहूँगा, अब मैं देखती हूँ कि उनके जो उनकी जो उपन्यास है उसमें उन्होंने कुछ महिला पात्रों को लिखा। यहाँ सभी महिला पात्रों का व्याख्यान करना मुश्किल है, वैसे मैंने कुछ मुख्य महिला पात्रों को लिया है। जैसे उनकी लेखनी को हम तीन खंडों में विभाजित कर सकते हैं। पहली लेखनी जो है 1881 से लेके 1897 के प्रारंभिक चरणों में महिलाओं के खिलाफ सामाजिक अन्याय उनकी चिंता का मुख्य कारण था।
एक महिला की आंतरिक शक्ति को पौराणिक देवियों के माध्यम से चित्रण किया गया। टैगोर ने जोर दिया कि महिलाओं को किसी भी परिस्थिति में निष्क्रिय नहीं होना चाहिए, दे मस्ट बी एक्टिव इन ऑल द टाइम। अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी के कैथोलिन विश्वविद्यालय में धर्म इतिहास के पूर्व एसोसिएट प्रोफेसर विलियम स्कैनर ने अपनी लेखन के दूसरी चरण को बहुत अच्छे से अधिक कल्पनाशील चरण उन्होंने कहा है कि टैगोर का जो ये दूसरा चरण है बड़ा ही कल्पनाशील चरण है, जो कि 1893 से लेकर 1913 के बीच रहा। इस चरण के दौरान भारतीय महिलाओं को शहर में रखकर, टाउन इन द टाउन, शहर में रखकर उनका चित्रण करना और शिक्षित दिखाना एक महत्वपूर्ण कदम कहा जा सकता है, जबकि उस समय की महिलाएं शिक्षित नहीं हुआ करती थी, उन्हें शिक्षा का अधिकार नहीं दिया जाता था। वे बंगाल समाज में एक नई स्थिति के साथ आ रही थी, जैसे बैचलर्स क्लब में वुमेन को दिखाना, उनकी नायिका जो है वो क्लब में है, जो मानव अधिकार के लिए साहसपूर्ण कदम उठाती है, जो मानव अधिकार के लिए बोलती है, अपना मुंह खोलती है वो। फिर उनकी लेखनी का जो तीसरा चरण, जिसे हम कह सकते हैं 1914 से लेके 1941 के समय, महिलाएं यहाँ जाति व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, समाज की बीमारियों के खिलाफ खुले तौर पर बोलती हुई दिखाई गई हैं। इस दौर की रचनाओं में महिलाओं को उच्च शिक्षा पर अधिक जोर दिया जा रहा है। तो हम इस तरह से टैगोर के जो महिला लेखन को हम तीन भाग में विभाजित कर सकते हैं। टैगोर के लेखन में महिलाओं को विभिन्न तरीके से चित्रण किया गया, हालांकि उनके काम में अधिकांश महिला पात्र पारंपरिक जीवन जीती हैं। उन्होंने महिला को परंपरा से बिल्कुल दूर नहीं रखा है। जब हम देखेंगे उनके बहुत सारे महिला ये उपन्यास के टीवी सीरियल्स भी आते हैं, तो उस सीरियल में भी हम देखते हैं महिला हमेशा साड़ी में ही आपको दिखाई पड़ी, पूरी परंपरागत रूप से दिखाई पड़ेंगी, लेकिन बहुत ही बोल्ड दिखाई पड़ेंगी। वे सभी निष्क्रिय भी नहीं दिखाई पड़ेंगी, सारी की सारी पूरी तरह से एक्टिव। इसके बजाय वे स्पष्ट और सहज जीवन भी जी रही हैं। महिलाओं पर उनकी पहली छोटी कहानी है बैगर गर्ल, जो कि 1877 में रिलीज हुई थी। छोटी मृत्यु प्रयोगशाला, जिसे उन्होंने अपनी मृत्यु के कुछ महीने पहले ही लिखा था, उस समय की एक नई महिला दिखाई देती है उस कहानी में। कुल मिलाकर पुरुषों और महिलाओं के बीच महिलाओं के जीवन संबंधों के तीन पहलुओं को, उनके सामाजिक उत्पीड़न और एक नई महिला का आगमन जो आत्मविश्वास रखती है और अपना निर्णय स्वयं ले सकती है, टैगोर द्वारा अच्छी तरह से बिल्कुल स्पष्ट रूप से चित्रित किया गया है। उन्होंने महिलाओं में उनकी पहचान खोजने की सिफारिश की, क्योंकि पत्नी और मातृत्व सिर्फ अपनी आत्मा का ही एक हिस्सा, उन्होंने कहा है। उनका उपन्यास योगा योग वैवाहिक बलात्कार के मुद्दे को दर्शाता है। हम वैवाहिक बलात्कार की जब बात करते हैं, तो जिसे आज भी मान्यता, भारत सरकार से मान्यता लेने के लिए उनको बहुत संघर्ष करना पड़ा, संघर्ष चल रहा है, तो ये टैगोर तब के समय में वैवाहिक बलात्कार की बात करते हैं, जब महिलाओं को शिक्षा लेने का भी अधिकार नहीं दिया जाता था पूर्ण रूप से। इतना ही नहीं, टैगोर ने वैवाहिक समस्या जैसे बाल विवाह, दहेज प्रथा, पत्नी जलने की कई सामाजिक मुद्दों को उठाया। टैगोर के अन्य लेख जैसे चंडालिका और श्यामा, जो बहुत ही प्रसिद्ध है, उसमें भी महिला पात्रों के, वो ये भी चंडालिका और श्यामा भी महिला पात्रों के ही चारों ओर घूमती हुई दिखती है। प्रगतिशील सोच होने के कारण रविन्द्रनाथ टैगोर की साहित्यिक रचनाओं के विषय आमतौर पर कह सकते हैं कि बहुत ही बोल्ड हैं, और उनकी कहानियां अपने समय से बहुत आगे का है। इट्स बीन वेरी फार अवे फ्रॉम द प्रेजेंट स्टेटस। अब लेते हैं एक कहानी उनकी जो बहुत ही फेमस हुई है, जिसका टीवी सीरियल, टीवी रूपांतरण भी आया है, घरेर बाइरे, जो बांग्ला में लिखी गई है, घरेर बाइरे इन वर्ल्ड, जिसका इंग्लिश है इन होम एंड द वर्ल्ड, जिसमें बिमला एक पात्र है, अपने अमीर पति निखिल की छत्र छाया में रहती है, और उसकी भूमिका एक पारंपरिक पत्नी से ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन निखिल के दोस्त संदीप के आने के बाद बिमला के सपनों को जैसे पंख मिल जाता है, बिमला को संदीप से प्यार हो जाता है,
और वह समाज की भी परवाह नहीं करती। यह किरदार पारंपरिक विवाहित महिला के किरदार से पूरी तरह से अलग दिखाया गया है। जैसे कि एक पारंपरिक महिला को दिखाया जाता है कि वह अपने पति के अलावा किसी और से को देख भी नहीं सकती, किसी और के विषय में सोच भी नहीं सकती, लेकिन यहाँ एक ऐसी पत्नी है जिसे अपने पति से पूरा अटेंशन, पूरा ध्यान ना मिलने पर उसके अंदर की जो भावना है, जिसको टैगोर ने पूरी तरह से प्रकाशित किया है कि वो उस महिला के अंदर जो चल रहा है वो महिला खुल के बोल पा रही है और उसको ये स्वतंत्रता है, एक स्वतंत्र महिला के रूप में दिखाया गया है जो अपने इमोशन को पूरी तरह से आउटब्रस्ट कर पा रही है। तो यहाँ हम कह सकते हैं इस किरदार के द्वारा उन्होंने पूरी तरह से अलग एक पर्सनालिटी को प्रस्तुत किया, महिला की एक अलग पर्सनालिटी को विमला के रूप में प्रस्तुत किया है। दूसरा हम देख सकते हैं कैरेक्टर उनके पास है जो है चारुलता का कैरेक्टर। ये है एक कहानी द ब्रोकन नेस्ट में चारुलता की जो बात जब हम करते हैं तो वो एक घर की चार दीवारी में सीमित रहने वाली एक कैरेक्टर दिखाया गया है जिसमें वो बहुत सहज महसूस कर रही है अपने समाज में। अपने देवर का नाम शायद अमल के साथ उसे थोड़ा सुकून का एहसास होता है, अपनी मित्रता देवर के साथ उसे फील होता है। अमल ना सिर्फ उसके साथ अच्छे से पेश आता है बल्कि अखबारों के लिए लिखने के लिए प्रेरित करता है और चारुलता जो है वो लिखना पढ़ना पसंद करती है और विमल का पूरा सहयोग रहता है उसके, विमल जो देवर है, कि वो लिखे पढ़े, उसे बोरियत से उभारता है, जिंदगी से भी बोरियत वाली जिंदगी से वो उभरती है अपने लिखने पढ़ने के द्वारा। चारु के अमल के तरफ बढ़ते झुकाव को देखते हुए अपने पति से उसकी बहस होने लगती है और टैगोर ने इसे जिन शब्दों में अभिव्यक्त किया है वो चारुलता के किरदार को जैसे काफी बोल्ड दिखाया गया है। वो पूरी तरह से अपने पति से ये कह पा रही है कि उसका देवर जो है उसका बहुत ही अच्छा मित्र है और उसे पूरी तरह से सहयोग कर रहा है, इसमें उसमें क्या बुराई है। ठीक है, तो ये एक बोल्ड कैरेक्टर जो है वो टैगोर मतलब पूरी तरह से एक महिला के रूप में, चारुलता के रूप में प्रकाश कर रहे हैं कि एक महिला अगर बोल्ड होती है तो अपने पति को भी वो जो है वो बोल्डली अपने शी कैन एक्सप्रेस हरसेल्फ फुली। ये नहीं है कि वो अपने पति की जो भी बात है उसको पूरी तरह से सहन कर ले और चुप हो जाए और आगे वो अपनी ये आगे जो वो कर रही है वो ना करे, तो वहाँ स्टॉप ना होते हुए अपने आप को वो आगे ले जाए। ये चारुलता के कैरेक्टर से उन्होंने दिखाया। फिर एक तीसरा कैरेक्टर जो मैं यहाँ लेना चाहूँगी वो है हिमालिनी। जैसे काफ़ी मजबूत इसमें ये एक नाटक है नौका डूबी में हिमालिनी का किरदार बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाया गया है यहाँ भी, जिसका साथी रमेश जो उसे छोड़कर किसी और महिला से शादी कर लेता है। आमतौर पर रियल लाइफ में जैसे होता है कि अगर प्रेम हुआ और लड़के ने किसी और से शादी कर ली तो फिर महिलाएं जो हैं वो टूटती हुई दिखाई देती है कि टूटी हुई है, लेकिन हिमालिनी इससे खुद को बिखरने नहीं देती। वह अपने भाई के दोस्त से इस आधार पर शादी करने से इनकार कर देती है। इसी कहानी में एक और महिला पात्र है कमला। कमला को जब यह पता चलता है कि वह जिसके साथ है वह उसका वास्तविक पति नहीं है तो वह अपने वास्तविक पति की खोज में निकल जाती है। इन दोनों महिला किरदारों के द्वारा जो वो दिखाना चाह रहे हैं टैगोर, एक मजबूत महिला किरदार दिखाना चाह रहे हैं जो अपने दुखों से ऊपर उठकर अपनी लड़ाई लड़ती है। ये नहीं है कि एक से अगर उसने प्रेम किया और उसने छोड़ दिया वो टूट कर बिखर जा रही है, और दूसरी महिला से उसने शादी कर ली उस महिला को ये लगा कि नहीं ये मेरे लिए सही नहीं है, देन शी कैन लीव दैट काइंड ऑफ हस्बैंड। तो वो उस समय जिस समय टैगोर ये कहानी लिखते हैं उस समय यह सोचना कि एक महिला अपने पति को छोड़ के भी जा सकती है तो ये बड़ी आगे की सोच हम कह सकते हैं। आज के समाज में तो ये खैर हम आमतौर पर देख ही पाते हैं, लेकिन मैं उस समय की बात कर रही हूँ, तो यही कह रही हूँ कि टैगोर बार बार ये अपने समय से आगे की ही बात किया करते थे। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार विधवा का किरदार है जो विनोदनी चोखेर बाली। ये भी एक बहुत फेमस सीरियल के रूप में आया है उनकी। इसमें एक विधवा की जो तकलीफ होती है, तकलीफ भरी जिंदगी, उनके सेक्सुअल इमेंसिपेशन को बहुत ही भावपूर्ण तरीके से उन्होंने व्यक्त किया है।
अविश्वास, विवाहेतर संबंधी में झूठ पर आधारित इस कहानी में पुरुष सत्तात्मक समाज का दबदबा जाहिर होता है, जहां युवा लड़की की शादी उनके उनसे कहीं ज़्यादा उम्र के लोगों से कर दी जाती थी। तब के समाज में लड़की की उम्र मान लीजिए 10-12 साल की होती थी तो लड़का 25-30 साल का, तो इस हालत में वो होता था कि लड़की बहुत कम एज में विधवा हो जाती थी। तो किस तरह वो लड़की एक यंग एज में हाउ सी फेसेस हर बोथ इमोशनल फिजिकल दोनों जो प्रॉब्लम्स है वो किस तरह से फेस करती है, और फेस करने के बाद अपने आप को किस तरह से बोल्डली वो बोल पाती है कि यस दीज आर द प्रॉब्लम विच आई एम फेसिंग एंड आई एम नॉट गोइंग टू फेस दिस प्रॉब्लम एनी मोर, मैं भी मनुष्य हूँ और मेरे भीतर ये आकांक्षाएं हैं और मैं उसे पूर्ण करूंगी, ये टैगोर ने अपनी कहानी में बिल्कुल खुल के दिखाया है। इस कारण वो कह सकते हैं कि जो वुमेन की जो महिला की जो स्वतंत्रता को वो बंधित नहीं करते। इस कहानी में एक महिला की सोच समाज की बंदिशों से होने वाली जो उकताहट और समाज की जो महिलाओं की स्थिति के प्रति उदासीनता भी साफ झलकती है। लेकिन तकलीफ दे स्थिति में भी एक विधवा किस तरह खुद को लोगों की सोच के तंग दायरे से कह सकते हैं तंग दायरे से अपने आप को निकाल लेती है। चोखेर वाली में यह बड़े ही व्यवहारिक तरीके से दिखाया गया है। और टैगोर की सबसे बड़ी बात ये है कि उन्होंने वो जब अपनी कहानी को दिखाते हैं तो जो देखने वाले जो हैं दर्शक जो हैं वो बिल्कुल भी उनको ये नहीं लगता कि इसमें कुछ ज़्यादा दिखा दिया गया है, क्योंकि उनका दिखाने का जो तरीका है वो इतना व्यवहारिक होता है कि लोगों को लगता है यस द वे इट इज़ प्रेजेंटेड दिस इज़ द राइट वे। तो ये एक बड़ी ही उनमें एक कला थी। और एक कैरेक्टर है मृन्मयी समाप्ति का कैरेक्टर, विवाह के बाद भी खुद को नारीत्व के रूप में झुकाने से इनकार कर देने वाली ये कैरेक्टर समाप्ति का है, जो लड़कों की तरह कह सकते हैं कि पेड़ों पर चढ़ना उसे पसंद है, उसे छोटे बाल रखना पसंद है, उसे अपने बालों को बांधना बिल्कुल नहीं पसंद है, उसे जोर से चलना पसंद है, उसे जोर से बोलना पसंद है। और अचानक एक दिन उसकी शादी हो जाती है तब उसे ससुराल वालों से ये सुनने को मिलता है कि अब बाल लंबे करने पड़ेंगे, बाल बांधने पड़ेंगे, तुम बाहर नहीं जा सकती, ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती, ये करना है, वो करना है। तब वो एक सवाल खड़ा करती है कि क्यों, ऐसा क्यों, मैं लड़की क्यों हूँ। तो ये इस पात्र के द्वारा उन्होंने दिखाया है कि एक लड़की और एक लड़की जो हम जेंडर जो एक कंस्ट्रक्ट कर देते हैं समाज में, जेंडर कंस्ट्रक्शन जो है कि लड़के के बाल छोटे होने चाहिए, लड़कियों के बाल बड़े होने चाहिए, लड़के पेड़ पे चढ़ सकते हैं, लड़कियां नहीं चढ़ सकती, तो वो जेंडर कंस्ट्रक्ट को यहाँ टैगोर ने कहीं ना कहीं ब्रेक किया है कि इस कैरेक्टर के द्वारा, समाप्ति के कैरेक्टर के द्वारा बहुत सुंदर रूप से इसे दर्शाया गया है। फिर एक कहानी है त्याग कहानी में, एक जैसे यहाँ इस कहानी में एक कायस्थ लड़की जो है उसकी शादी एक ब्राह्मण लड़के से की जाती है, तो यहाँ हम पूरी तरह से देख सकते हैं कि जात पात की जो समस्या है। तो एक लड़की जब शादी हो जाती है उसकी, तो वो लड़की फिर शादी के बाद अपने ससुराल वालों से छुपाना नहीं चाह रही है कि वो कायस्थ है, और वो बोल्डली सबके सामने बोलती है कि यस आई एम फ्रॉम दिस कास्ट, सो विल आई बी एक्सेप्टेबल, मुझे एक्सेप्ट किया जाएगा कि नहीं। तो इस कहानी में का जो हीरो है जिसे कह सकते हैं नायक, तो नायक ने नायिका को अच्छे से एक्सेप्ट तो किया, लेकिन उसके परिवार वाले जब एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो किस तरह से वो उस समाज से वो लड़ती है, और अंत में जाके वो अपने आप को खुले रूप से जब अपनी कास्ट के बारे में बताती है और उसके बाद फिर नायक उसका साथ देता है। तो इस तरह से टैगोर दिखाते हैं कि जात पात की जो समस्या जो उस समय थी तो उससे कैसे निपटारा पाया जा सके, और कैसे ये सचमुच उस समाज की समस्या थी। कुछ लोग तो उस समस्या को समस्या मानते ही नहीं थे तब के समय में, लेकिन उसको समस्या के रूप में समस्या दिखाना भी एक बड़ी बात है जो टैगोर ने पूरी कोशिश की इसके लिए। दहेज प्रथा के ऊपर उन्होंने बहुत सारी सीरियल्स तो बाद में हुए, उन्होंने बहुत सारे उपन्यास लिखे, दहेज, स्त्री तत्व, विधवाओं और शुद्धता के सम्मान की अवधारणाओं को चुनौती देते हुए उनकी सारी पात्र हैं। ये पात्र दुनिया के सम्मेलनों को चुनौती देती हुई आपको एकदम क्लियर दिखाई मिलेंगी। और उसके बाद उन्होंने एक और शिशिर कविता में जैसे लावण्य का कैरेक्टर, वो एक मजबूत इच्छा शक्ति, उच्च शिक्षित, एक मुक्त वर्ग वाली महिला के रूप में दिखाया गया, जो मध्य वर्ग परिवार
से बिलोंग करती हैं। उच्च आधार वाली एक महिला लावण्य ऑक्सफोर्ड से लौटे हुए अमित के साथ उसका प्यार होता है, यद्यपि उसके प्रेम खिलते हैं, तथापि टैगोर लावण्य के माध्यम से विवाह के जो संस्थान के बारे में जो एक प्रश्न उठाते हैं, जो एक प्रेम संबंध के अंतिम लक्ष्य के रूप में कहा जाता है कि हाँ ठीक है प्रेम है तो फिर विवाह है, लेकिन टैगोर ने यहाँ एक प्रश्न उठाया कि प्रेम है तो विवाह ही करना है, उस संस्थान के ऊपर वो प्रश्न उठाते हैं। मुख्य नायक यहाँ हेमंत है और उसके जीवन के माध्यम से वह एक व्यवस्थित विवाह की परंपराई जिसको कह सकते हैं भारतीय अवधारणा के भीतर यात्रा करते हैं। वह एक ही शीर्षक में 19वीं और 20वीं शताब्दी की कहानियों में विषय वस्तु को प्रस्तुत करते हैं, जिसका प्रमाण मध्य वर्ग समाज की सनकी जिसको कह सकते हैं सनकी मानसिकता और पाखंड से मिलती है, जो हेमंत की स्वतंत्रता भावना की प्रतिबंधित करना चाहती है। पितृसत्तात्मक नियमों में एक और खुदाई करना जो शायद अभी भी बाकी है, उन्होंने एक अपने उपन्यास से किया जिसका नाम है सिटर पात्र, जो चिट्ठी लिखने वाली, इसका मुझे हिंदी रूपांतरण अभी याद नहीं आ रहा, आत्म पहचान और संघर्ष की एक आवाज़ है जिसमें मृणाल को अपने जीवन का सामना करना पड़ता है। कहानी लगभग 15 साल से में पहली बार अपनी पत्नी द्वारा पति को भेजी गई एक चिट्ठी के चारों ओर ही घूमती है, यह बताते हुए कि उसकी बुद्धि कैसे उसकी आजीविका में बाधा बनी और दुख का कारण बनी, और कैसे कविता लेखन में उसे सांत्वना कविता लिखते समय उसे सांत्वना मिलती थी, उसे पितृ सत्तात्मक जो समाज है उसमें मुक्त का अनुभव होता था जब वो कविता लिखती थी। मृणाल के माध्यम से टैगोर ने दर्शाया कि वो कैसे एक महिला का जो जीवन है घर की आंतरिक चार दीवारी के भीतर प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता। मृणाल एक पत्नी का जो पत्र है जिसने समाज के अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए कलम की शक्ति का उपयोग किया, लगातार दुर्व्यवहार विवाह के कारण अपनी बहू की छोटी बहन को आग लगाने से बचाने में असमर्थ होना, पूरी कहानी मैं यहाँ नहीं कह सकती तो जस्ट आई एम टेकिंग द इम्पॉर्टेंट लाइन, वह अपने पति का घर छोड़ देती है, अपने पति को लिखे एक शक्तिशाली पत्र जिसको कह सकते हैं, उस पत्र के कुछ ही लाइन थे लेकिन सारे लाइन इतने बोल्ड थे, वह विवाह की वास्तविकता के बावजूद शादी के बाद एक लड़की को अपने घर लौटने की अनुमति न देने के कारण समाज पर आरोप लगाती है, वह उसे अपने प्रतिभा और जुनूनों को मारने और उसे केवल घर की बहू के रूप में देखने का विरोध करती है। तो ये इस कैरेक्टर द्वारा उन्होंने दिखाने की कोशिश की है, तो ये हम ये नहीं कह सकते कि ये सिर्फ इन्हीं की कहानी है, ये जो पात्र है ये आज भी हमें समाज में मिल जाएंगे, जो किस तरह से शादी के बाद बहुत सारी लड़कियां जो बहुत कुछ करना चाहती है, जिनका बहुत कुछ सपना रहता है, लेकिन शादी होने के बाद ही इनको घर समाज परिवार बच्चों और इन सब के बीच वो ऐसे उलझती है कि अपना जो उन्होंने एक एम बनाया था वो कहीं ना कहीं बहुत दूर एक सपना ही रह जाता है। तो ये हम देख सकते हैं कि बहुत सारी वास्तविकता को उभार कर लाने वाली उनकी कहानियाँ हैं। अपने उपन्यास योगायोग में जैसा कि मैंने पहले भी चर्चा की थी, उन्होंने वैवाहिक बलात्कार के बारे में बात की, इसके ऊपर मैं अभी भी बहुत सारे रिसर्च हो रहे हैं और मैंने भी अपनी एक किताब अभी लिखनी शुरू की है, तो आई होप जब ये पब्लिश्ड होगी तो बहुत सारे मुद्दे आएंगे जिसमें लॉ की बात होती है, जिसमें समाज की बात होती है, ग्राउंड रियलिटी की बात होती है, तो बहुत सारी समस्याएं हैं जो आज भी समाज में देखने को मिलती हैं। तो अब मैं इसको वाइंड अप करना चाहूँगी। जैसा कि हम जानते हैं, हमने देखा टैगोर के महिला पात्रों को एक ऐसा कह सकते हैं कि वो हमेशा एक महिला के आत्मखोज की कोशिश पर टैगोर हमेशा एक उन्होंने प्रश्न चिन्ह एक सवाल हमेशा वो खड़े करते हुए दिखाई देते हैं कि केवल एक महिला के रूप में पैदा महिला नहीं हुई है, लेकिन उन्हें क्या है कि समाज उन्हें महिला बना दिया करती है, या कह सकते हैं कि महिला बन जाया करती है, जो सिमोन डी बूवुआर भी कहती हैं कि वुमेन आर नॉट बॉर्न, दे आर बीन मेड, दे आर बीन क्रिएटेड। उनकी असली पहचान व्यापक प्रभावशाली और दमनकारी पितृसत्तात्मक संस्कृति
से परेशान है और जो उसे अस्तित्व के केंद्र से दूर की परिधि की ओर ले जाती है। पितृ सत्तात्मक व्यवस्था में महिलाओं के सारे गुण पुरुषों के स्वार्थ हेतु ही हो गए हैं। शादी, मातृत्व, घर को बनाना संवारना जैसे महिला से संबंधित गुण को अब कह सकते हैं कि आज के समाज में मूल्यवान, बहुत ज़्यादा मूल्यवान नहीं माना जाता। वास्तव में इसे कम से कम मूल्यांकित किया जाता है। हमने देखा है इसे महिलाओं को न केवल पति के साथ समझौता, वफादारी, भक्ति, सहिष्णुता, उदारता, विनम्रता का गुण माना जाता है, बल्कि उनके पूरे परिवार के लिए उसकी स्थिति, शक्ति, प्रभुत्ता सभी एक व्यक्ति की भूमिका में कह सकते हैं कि हम निहित देखना चाहते हैं। टैगोर इस बारे में स्पष्ट रूप से जागरूक थे और परंपराओं से पीड़ित होने वाली महिलाओं को उनके कामों में अक्सर मजबूत और स्पष्ट वो चाहते थे कि वो हमेशा दिखें, मजबूत दिखें, बिल्कुल स्पष्ट दिखें। महिलाओं की मुक्ति के लिए उनका जो अभियान था, जितना मैंने टैगोर को पढ़ा है मैं कह सकती हूँ कि, और जितना मैंने पश्चिमी देश के जो पश्चिमी जो राइटर्स हैं उनको पढ़ा है, तो मैं तो ये पूरी, मतलब मेरी ये सोच है, इस पर आप भी चर्चा कर सकते हैं या रिसर्च कर सकते हैं, कि टैगोर की जो सोच है वो पश्चिमी महिलाओं, पश्चिमी लेखकों से भी बहुत आगे का रहा है। तो ये मेरा मानना है। फिर कुछ समाज की महिलाओं की भूमिका के बारे में, उनकी विरासत को उनके सबसे महत्वपूर्ण योगदान में से, मतलब कह सकते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान में से एक रूप है, जिसका उदाहरण के लिए हम टैगोर की विरासत, उनकी कथाओं और स्वतंत्रता मांगने वाली महिलाओं में नहीं देख सकते हैं, जो मैंने चर्चा की, विनोदनी और भी बहुत सारी महिलाएं। हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि उनकी नायिकाओं के आधार पर टैगोर ने 19वीं शताब्दी के पितृसत्तात्मक के झंडे के बीच समान स्थिति के लिए लड़ने के लिए अपनी नायिकाओं को सशक्त बनाने के लिए सशक्त अर्थ में नारीवादी बनने का पूर्ण प्रयास किया है। टैगोर के बारे में हमेशा याद किया जाएगा कि साहित्यिक समाज में उनका योगदान और समाज को बनाने का उनका प्रयास अत्यंत ही सराहनीय है। लेकिन क्या समाज अभी भी टैगोर की इस मजबूत मुक्त महिलाओं के दृष्टिकोण को स्वीकार करने में सक्षम है? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह हमारे पास आज भी है। आज भी हम जब टैगोर को कहते हैं, जब कहीं सेमिनार कॉन्फ्रेंस हो और उन्हें कहा जाता है कि टैगोर इज अ फेमिनिस्ट, इज अ ग्रेट फेमिनिस्ट, तब एक प्रश्न उठता है वेदर ही इज अ फेमिनिस्ट। तो अभी भी हमें डिफेंड करना पड़ता है। तो दिस इज हाउ टैगोर इज बीइंग प्रेजेंटेड, और टैगोर को जो मैंने समझा है वो मैंने आपके सामने रखा। थैंक यू सो मच अगेन फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी। थैंक यू। Thank you, ma'am. Very thank nice you presentation. So much, Rekha Ojha, ma'am. Dr. Rekha Ojha, ma'am. We are so thankful to you. आपने के कुल एक अलग से दृष्टिकोण को हम सबके सामने रखा और महिला समानता पर टैगोर के जो प्रोग्रेसिव विचार हैं, वो उनकी रचनाओं में उन्हें महिला पात्रों के माध्यम से आपने स्पष्ट किया उदाहरण सहित। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात आपने कही कि जो जेंडर कंस्ट्रक्ट है, इट इज बाय द सोसाइटी एंड इट वाज डिपिक्टेड इन टैगोर्स नॉवेल्स एंड द डिफरेंट क्रिएशंस एंड ही ट्राइड टू ब्रेक देम। ये जो बहुत महत्वपूर्ण बात आपने कही कि टैगोर ने अपनी रचनाओं में अपने समय से आगे की सोच को प्रदर्शित किया है। वो महिला मान की बात करते हैं, महिला को एक सशक्त रूप में प्रेजेंट करने की बात करते हैं, और उनके महिला पात्र जो हैं वो अपनी पहचान बनाने की इच्छा शक्ति लिए हुए हैं। तो कितने आगे की ये सोच है, और उनकी रचनाओं में सभी महिला पात्र जो हैं वो इस रूप में सशक्त हैं कि सामाजिक उत्पीड़न अब वो सहन नहीं करना चाहते, वो उनसे बाहर निकलना चाहते हैं। तो जो एक शब्द आपने कहा, नई महिला का आगमन, जो सशक्त है, जिसकी इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, वो अपनी मर्जी से अपना जीवन जीना चाहती है, दूसरे के साथ कंट्रोल में रहकर नहीं। और कितनी महत्वपूर्ण बात है कि वैवाहिक बलात्कार का मुद्दा जो आज इतना अधिक चर्चाओं में हो रहा है, रहता है कई बार, तो कितने समय पहले टैगोर ने उसके बारे में अपने महिला पात्रों के द्वारा कहा गया था। तो और उसके साथ साथ उन्होंने जो इमोशनल आउटबर्स्ट ऑफ विमेन, देखिये हमेशा ये माना जाता है कि महिलाएं जो है वो इमोशनल है और उनके अंदर जो इमोशंस है वो केवल आंसू के रूप में और कमजोरी के रूप में ही बाहर निकलते हैं,
लेकिन आपने जब उस फिल्म की चर्चा की, नॉवल की चर्चा की, होम एंड द वर्ल्ड, तो इमोशनल आउटबर्स्ट जो है वीमेन का, और चोखेर बाली में विधवा के जीवन को लेकर, हैट्स ऑफ टू यू मैम. हम लोग टैगोर को हमेशा से पढ़ते रहे हैं उनके दर्शन और शिक्षा से संबंधी विचारों को लेकर, क्योंकि हम लिटरेरी पर्सन नहीं है. वी आर मोर रिलेटेड टू एजुकेशन एंड टीचर एजुकेशन, एंड वी ऑलवेज टॉक अबाउट द एजुकेशनल फिलोसॉफी ऑफ टैगोर, एंड स्पेशली रिलेटेड टू द नेचुरलिज्म. जब हम कहते हैं कि वो प्रकृति को महत्वपूर्ण मानते हैं, ये कहते हैं कि ईश्वर ने प्रकृति और मनुष्य को एक साथ, एक दूसरे के साथ, एक बहुत बड़े संबंध के साथ उन्होंने इस प्रकार से रखा है. तो एक दृष्टिकोण जो नया आपने हम सबके सामने रखा कि आज जो बात हो रही है जेंडर इक्वालिटी की, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग नहीं होनी चाहिए. और एक पूरा सिलेबस, एक कोर जो कोर्स है वो आप देख रहे हैं कि बीएड में एक पूरा का पूरा पेपर है जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी, जहां जेंडर इक्वालिटी की बात की जाती है. जो पाठ्य पुस्तकें हैं उनमें इस तरह से करिकुलम को प्लान करने की या लेसन लिखने की बात की जाती है जहां जेंडर इक्वालिटी को शो किया जा सके. वहां हम इतने वर्षों पहले के, अगर गुरुदेव के, जैसा कि आपने कहा, गुरुदेव के अगर हम विचारों को उनके नॉवल से, उनकी रचनाओं से यदि जाने, और उसमें कहीं ना कहीं दूरदर्शन के जो सीरियल है उन्होंने भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है उनको पॉपुलराइज करने के लिए, क्योंकि जब फिर हम उन पात्रों के जीवन का अभिनय को जब देखते हैं तो वो हमारे ऊपर और अधिक प्रभाव डालते हैं. बहुत सुंदर मैम. और ये जितनी सरल भाषा में आपने हमसे बातचीत के माध्यम से, तो ये एक बहुत ही सुंदर सी आज एक शाम जहाँ की हमने टैगोर के विचारों को जाना महिला सशक्तिकरण के संदर्भ में, और मुझे पूरा विश्वास है कि सभी विद्यार्थी भी इस बात से बिल्कुल सहमत होंगे. मैम, कुछ प्रश्न हैं जिनमें से एक प्रश्न विशेषकर है जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ. शिल्पी नेगी ने एक प्रश्न पूछा है कि मैम, जैसा आपने बताया तो गुरुदेव ने अपने जो महिला पात्र है उसमें अधिकतर मैरिड वीमेन जो है, जो विवाहित महिलाएं हैं, उन्हीं के पात्रों का चित्रण किया है, इस संदर्भ में वो पूछना चाह रही है. असल में मुझे ऐसा लगता है टैगोर ने ऐसा क्यों किया ये मैं नहीं कह सकती, बट वट एवर आई स्टडी हिम, क्योंकि उस समय बहुत कम उम्र में महिलाओं की विवाह हो जाती थी. और एक कैरेक्टर मैंने लिया है जिसमें महिला, जो एक लड़की है जो पेड़ पे चढ़ना पसंद करती है, छोटे बाल रखना पसंद करती है, ये एक कैरेक्टर है जो कुंवारी है, और कुंवारी होने के बाद जब शादी हो गई तब वो अपने आप को बंधन में फील करने लगी. तो हो सकता है दिस मस्ट बी वन ऑफ द रीजन कि उस समय महिलाओं की शादी बहुत जल्दी हो जाती थी. और जो कैरेक्टर टैगोर लेते थे वो जो अपने समाज में देखते थे, बिल्कुल उस समाज को देखते हुए वो कैरेक्टर लेके उसके बारे में सोच के वो आगे का सोच के वो लिखते थे. तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं दिस वॉज द रीजन वाई ही हैज टेकन द मैरिड वुमेन. जो बाल विवाह की प्रथा थी बहुत कम उम्र में बंगाल में, क्योंकि बहुत कम उम्र में विवाह हो जाता था और बाल विधवाएं. हाँ जी, मैं चाहूंगी कि अगर कुछ स्टूडेंट्स की कुछ क्वेरीज हैं मैम से, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज अनम्यूट करके करके पूछें चैट बॉक्स में, क्योंकि मुझे प्रश्न नहीं दिख रहे हैं. मैम, एप्रिसिएशन है कि आपने महिला पात्रों का चित्रण टैगोर की रचनाओं में कैसा है, उससे आज के समाज में भी कितनी उनकी एक प्रोग्रेसिव सोच आज के समाज से भी संबंधित थी, वो कमेंट्स बच्चों ने ज्यादा लिखे हैं. इज देयर एनी स्टूडेंट हु वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन? रीना मैडम, क्या मैं एक प्रश्न मैं भी? हां जी हां जी हां जी मैम. मैम, डॉक्टर उषा पाठक मैम इज देयर, शी वांटेड टू आस्क सम क्वेश्चन. असल में मेरा प्रश्न यही है कि टैगोर जी ने हर महिला को, मतलब उनकी जीवन बिल्कुल जमीनी स्तर से जुड़ी हुई कहानियों से उनके, उनको जिस तरह से डिस्क्राइब किया और आपने इतने अच्छी तरीके से हमारे सामने रखा, बड़ा तारतम्य बना रहा ये, और बहुत कुछ और भी जानने की इच्छा होने लगी है. मेरा प्रश्न थोड़ा सा इस दिशा में है कि जब महिलाएं महिलाओं से ही प्रताड़ित होती हैं, शोषित होती हैं, तो क्या रविनाथ जी ने भी, टैगोर जी ने क्या इस दिशा में भी कोई प्रकाश डाला है? कोई उनका ऐसा कोई पक्ष है जिसमें महिला ही महिलाओं से शोषित हो रही है? हम ऐसा नहीं कह सकते कि पुरुष वर्ग ही हम पे हावी है. Exactly. हमने स्थितियों में हमने अपने को लड़ते संघर्ष करते हुए देखा है ऐसे समय, उस समय उनकी मानसिकता से हम कैसे उबर सकते? जी बिल्कुल, टैगोर की जितनी भी कहानियां हैं उसमें आपको एक एक कहानी में दो तीन, कम से कम दो तीन महिला पात्र मिलेंगी. और टैगोर ने स्वयं ही कहा है
कि महिला पात्रों के द्वारा वो दिखा रहे हैं कि समाज की जो सच्चाई है, जैसे एक बहू घर आती है तो वो सास से प्रताड़ित होती है, ठीक है, तो वो भी वो दिखा रहे हैं। दूसरी तरफ हस्बैंड एज अ मेल वो उसको सपोर्ट कर रहा है, वो भी दिखा रहे हैं, वो बिल्कुल एक सहज चित्रण दिखा रहे हैं। तो जिस तरह हम समाज में आज भी देखते हैं कि एक महिला ही महिला के इसमें बाधा डालती है ज्यादातर, तो वो उस समय भी हुआ करता था और टैगोर ने दिखाया है, टैगोर ने ये पूरे क्लियर रूप से दिखाया है। लेकिन वो ये कहना चाह रहे हैं कि समाज में महिला महिला की दुश्मन है, लेकिन इसमें जो महिला उभर के आती है, जो महिला अपनी आवाज को उठा पाती है, उस कैरेक्टर को वो बोल्डली दिखाती है कि दो तरह की महिलाएं, एक सास है एक बहू है। बहू जब पढ़ी लिखी है वो अपने आप को बोल्डली दिखा रही है, तो ये कैरेक्टर भी है और आपके पास सास का भी कैरेक्टर है। लेकिन उनका ये कहना है कि कौन सा कैरेक्टर समाज के लिए इम्पोर्टेंट है, तो उस कैरेक्टर को लेके हमें अपने समाज को नई एक दिशा देनी है। तो टैगोर का यही मतलब, वो ये नहीं कह रहे हैं कि सास है और वो महिला है तो वो सही है, नॉट दैट, शी इज रॉन्ग, उनको पता है वो रॉन्ग कर रही है, लेकिन एक महिला किस तरह से अपने आप को राइट वे में निकाल रही है, वो भी महिला है, ये भी महिला है। तो उनका ये बैन नहीं था कि महिला महिला के साथ ये है या पुरुष महिला के, उनके पूरे समाज की जो सच्चाई जिसको कह सकते हैं, उस सच्चाई को दिखाते हुए उस महिला में एक कैरेक्टर जिसको वो बोल्ड दिखाते हुए समाज के सामने मैसेज देते हैं। जी मैं एक बात मैडम मैं भी जोड़ कहना चाहूंगी इसमें, मुझे ऐसा भी लगता है कि पितृसत्तात्मकता को एस्टैब्लिश करने के लिए महिलाएं सहयोगी बन जाती थी परिवार में। एग्जैक्टली हाँ, ये इसका वो है कि वो भी पुरुषों की तरफ होकर तब वो अत्याचार के जो है करने लगती थी उस नई महिला पर, जो कि रेबेलियस थोड़ा सा व्यूज रखती थी परिवार। एग्जैक्टली अभी भी जो हम देखते हैं, एक महिला कहाँ से प्रभावित होती है, अपने परिवार अपने समाज, है ना। महिलाओं को बचपन से यही कहा जाता, तुम ये नहीं कर सकती, तुम वो नहीं कर सकती, तुम ऐसी रहो तुम वैसी रहो, तो उसी हिसाब से वो बड़ी होती है। और आज जब हम पढ़ते हैं सुनते हैं हम जागरूक हैं, तो हमारे समाज से ही कुछ महिलाएं जब जागरूक होती हैं वो निकल कर आती हैं। सेम एज की महिला, 30 एक महिला की एज 30 की है, दो दूसरी की भी 30 की है, लेकिन एक जागरूक आपको दिखाई देंगी, दूसरी आपको उसी महिला में पूरे पारंपरिक रूप से नहीं ये पूजा में जाना है, ये करना है, शादी के बाद ये करना जरूरी है। दूसरी तरफ आपको महिला वही सेम एज की महिला दिखाई देंगी जो कहेंगी कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे करना है। तो हम ये नहीं कह सकते कि ये दिस इज टोटली इंडिविजुअलिस्टिक, मैं कह सकती हूँ इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच जिसको कह सकते हैं, हम चीज़ों को जनरलाइज नहीं कर सकते, अभी भी जनरलाइज करने में वो दिक्कत आएगी, वो प्रॉब्लम आएगी। थैंक यू सो मच मैम। देयर इज अ स्टूडेंट रंजना गोसाई, उसने बहुत देर से हैंड्स रेज कर रखा है। रंजना गोसाई आप कुछ पूछना चाहते हो बेटा? रंजना बोलिए। असल में मैंने ये टॉपिक आप लोगों के लिए ही चुना है कि कुछ एटलीस्ट मैसेज दिया जा सके आप लोगों को। रंजना गुसाई बेटा आपने हैंड्स रेज किया था। यस मैम, मैम क्वेश्चन तो नहीं है, पर मैं मैम को थैंक यू बोलना चाहूँगी, क्योंकि अभी से पहले ना मुझे टैगोर के बारे में इतना डीप नहीं पता था, मतलब ना थैंक यू सो मच, आपने मुझे प्यार से सुना। यस मैम, जो मुझे सबसे अच्छा जो पॉइंट लगा वो यही था कि जो उन्होंने 90s के टाइम पे 20s की वेमेन का, मतलब जो उनको पता नहीं था कि, मतलब मुझे उनको भी नहीं पता था कि आने वाली 20s के वेमेन ऐसी होंगी या ऐसा कुछ होगा। सबसे बेस्ट पॉइंट यही था कि उनके हिसाब से जो अनप्रिडिक्टेबल वेमेन थी उनके बारे में लिखा, तो ये टैगोर की सबसे बड़ी वैल्यू बात थी। वेरी नाइस, वेरी गुड ऑब्जर्वेशन, वेरी गुड ऑब्जर्वेशन, थैंक यू रंजना, बहुत अच्छा आपने कहा। यस मैम, आज हम गुरुदेव को स्मरण कर रहे हैं, गुरुदेव की रचनाओं के माध्यम से महिला पात्रों के सशक्तिकरण, कितना उनको सशक्त बनना चाहिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए जो कुछ वो करना चाहती हैं। इसी संदर्भ में मैं, हमारी एक छात्रा है मीनाक्षी रावत, वो गुरु की वंदना के लिए एक श्लोक अपनी तरफ से प्रस्तुत करना चाहती है। तो कार्यक्रम की समाप्ति और धन्यवाद ज्ञापन से पूर्व मैं चाहूंगी कि वो गुरु जो हमें अंधकार से और ज्ञान के प्रकाश की ओर ले जाते हैं अज्ञानता के अंधकार से, उनके प्रति श्रद्धा नवत होते हुए अपना श्लोक प्रस्तुत करेंगी। डीएवी बीएड कॉलेज, डीएवी के बीएड विभाग से मीनाक्षी रावत। यस मैम, अ वेरी गुड आफ्टरनून, अ
वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू मैम. मैम शुड आई स्टार्ट? गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देवो महेश्वर गुरुर साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. थैंक यू मैम. बहुत सुंदर प्रस्तुति. रीना मैम कुछ क्वेश्चंस अभी मुझे दिख रहे हैं और मैम पूछ लीजिए. मैम मैम एक क्वेश्चन था इसमें पहले. मीनाक्षी हैं, उन्होंने काफी कमेंट्स भी किए हैं. मीनाक्षी अगर आप मीनाक्षी सेवन नाम से आ रहा है. यस मैम. हाँ पूछो बेटा. आपने क्वेश्चन काफी पहले डाल रखा था. मैम क्वेश्चन ही था बस. मैं ये बोल रही थी कि गुरुदेव जी ने अपने टाइम पे ऐसी स्टोरीज लिखी थी तो उनका वो विजुअलाइजेशन था कि वुमेन कैसी हो सकती है. तो उन्होंने अपनी सोसाइटी को डिफरेंट टाइप ऑफ पर्सपेक्टिव दिए हैं कि हम वुमेन को किस किस रोल में देखते हैं. तो उसको उन्होंने एक्सपेंड कर दिया है. बस ये भी है. थैंक यू सो मच डियर स्टूडेंट्स. आपने मैम ने जो विचार प्रस्तुत किए न सिर्फ उनको ध्यान से सुना बल्कि उनको आत्मसात करते हुए आपके मन में जो रिफ्लेक्शंस आए या जो एक विचार एक नया जन्म हुआ उन सबको भी आपने मैम के साथ साझा किया और अपने प्रश्नों को पूछा. सो इट इज वेरी गुड इफ वी आर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स एंड वेरी पेशेंट लिसनर्स टू. वी ऑलवेज लर्न व्हेन वी लिसन अबाउट द डिफरेंट थॉट्स ऑफ इंडिविजुअल्स. और गुरुदेव टैगोर के विचारों को हमने आमंत्रित वक्ता हमारी डॉक्टर रेखा मैम के माध्यम से सुना जो कि गुरुदेव के जो शैक्षिक विचार हैं उनके जो एक सोच है वो जिस कार्यस्थल में परिणत हो रहा है उस स्थान से संबंध रखती हैं. तो आपका बहुत धन्यवाद मैम. मैं फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स के लिए इनवाइट करती हूँ DWT कॉलेज से डॉक्टर नीरजा अंतिवान को. Thank you, ma'am, for giving me this opportunity. Vote of thanks. सबसे पहले चार दिवसीय व्याख्यान माला के दूसरे दिन पर उपस्थित सभी शिक्षाविदों को और विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार. धन्यवाद बहुत छोटा और औपचारिक शब्द है पर बहुत सशक्त माध्यम होता है हमारी संवेदनाओं को हमारी भावनाओं को सम्मानित व्यक्तियों को के प्रति प्रकट करने का. तो इसी क्रम में सबसे पहले मैं डॉक्टर रेखा ओझा जो आज की सब्जेक्ट एक्सपर्ट भी हैं और महिला समानता को फिलोसफिकल एस्पेक्ट में जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिए थे उससे जोड़ते हुए आज उन्होंने बताया बहुत कुछ ऐसा मुझे लगा. मेरा एक पर्सनल एक ओपिनियन जो आ रहा है वो कि हमने अभी तक जो पढ़ा था उनके एजुकेशनल थॉट पढ़ते हैं उनके व्यूज पढ़ते हैं बट हाँ जो एक बर्निंग टॉपिक वो रखते हैं जैसे कि मैडम ओझा ने बताया कि वैवाहिक बलात्कार एक ज्वलंत मुद्दा है जो आज भी शायद बहुत एक वेग कॉन्सेप्ट है हम सबके लिए. और उस वक्त उन्होंने उसको वहां पर डिपिक्ट किया था बताया था तो वो बताता है कि कितनी प्रोग्रेसिव थॉट थी उनकी गुरुदेव की उस वक्त आज महिलाओं के लिए. वो समझते थे शायद उनकी संवेदनाओं को बहुत अच्छा समझते थे इसी वजह से उन्होंने वहाँ उसको उसको वर्णन किया है उसको डिस्क्राइब किया है. मैम क्योंकि हम एजुकेशनल थॉट पे आपने बताया कि ओपन स्कूल कॉन्सेप्ट था जो कि हम आज भी मानते हैं. वो नेचुरलिस्ट थे और समझते थे कि नेचर से हम ज़्यादा सीख पाते हैं रादर किसी भी दूसरे मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड से ज़्यादा. सेकेंड आपने बताया कि किस तरह से पैट्रियार्की जो है उस वक्त समाज में व्याप्त थी और पैट्रियार्की थी तो डेफिनेटली कुछ सोशल इश्यूज भी थे जो कि हम महिलाओं को बहुत ज़्यादा सहने पड़ते थे और आज भी हम कुछ सोशल इश्यूज सोशल क्राइसिस जो है फेस करते हैं बीइंग अ वुमेन. तो वो डिस्क्रिमिनेशन जो था कैसे उसको उन्होंने अपनी पोएम में अपने राइटअप में अपने आर्टिकल नॉवल में लिखा है उजागर किया है उस वक्त की महिलाओं की संवेदनाओं को. ये बहुत एक डीप इसका एक जो निकल के आया है रिजल्ट वो आपके लेक्चर के थ्रू हम समझ पाए.
तो थैंक यू वेरी मच मैम, इट वॉज रियली अ प्राउड मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू हियर यू एज एन एक्सपर्ट इस मुद्दे पे बात करना, टैगोर को महिला समानता को फिलोसफिकल थॉट्स से जोड़ना टैगोर के, और कुछ नया निकल के आना, जैसे कि एक अभी स्टूडेंट बोल रही थी कि कितना इनोवेटिव था कि हम अपने ट्रेडिशनल जो हमारे बंधन जिसे हम मानते हैं उनको तोड़ रहे हैं, निकल के आना चाहते हैं, उससे सही बात को कहना है उस तो कहना है, तो वो उन्होंने आज भी हम उनकी बहुत सारी सीरीज देखते हैं जो हम पाते हैं कि हाँ आज अगर हमें सही बात है तो हमें उससे निकल के आना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, समाज के बंधन तोड़ने पड़ेंगे. तो थैंक यू वेरी मच मैम, इट वाज रियली इनोवेटिव एंड वेरी इंस्पिरेशनल लेक्चर फ्रॉम यू. हार्टफेल थैंक्स टू यू मैम, थैंक यू वेरी मच. एंड धन्यवाद के इसी क्रम में मैं प्रिंसिपल GWT कॉलेज प्रोफेसर आरती दीक्षित का धन्यवाद देना चाहूंगी. मैम का सपोर्ट, मोरल सपोर्ट हमें मिलता रहता है, इस तरह की एजुकेशनल कोई भी एक्टिविटी होती है तो मैम अपना सपोर्ट हमें देती हैं. थैंक यू वेरी मच मैम. नेक्स्ट आई कम टू डॉक्टर HOD JVPG कॉलेज डॉक्टर रश्मिधर. मैम आपकी शुभकामनाएं, आपका सहयोग हमेशा, हम DWT कॉलेज हैं, सिस्टर कंसर्न है DAV की, पर यहाँ कुछ भी एजुकेशनल एक्टिविटी हो और आपका सहयोग ना मिले ऐसा नहीं होता, हमेशा आपका सहयोग मिलता है, उसके लिए रियली थैंकफुल, वी आर थैंकफुल टू यू. आई कम टू डॉक्टर सविता रावत मैम. मैम आप सारे एज बैरियर तोड़ती हैं, आप टेक्नो सेवी हैं, आप किसी भी पॉजिटिव चेंज को एक्सेप्ट करने में कभी भी घबराती नहीं है, होल हार्टेडली उसे लेती हैं, ये आपके व्यक्तित्व का एक बहुत ही पॉजिटिव एक हिस्सा है जो हम सब के लिए बहुत इंस्पिरेशनल है, मोटिवेशनल है, और हम इसे आगे बिल्कुल बनाए रखना चाहते हैं, आपसे बहुत इंस्पिरेशन लेते हैं. थैंक यू मैम, थैंक यू वेरी मच. और मैम आप सभी को पता है कल हम मेरी ही सहयोगी डॉक्टर शोभा आपको बता चुकी हैं कि आप जो हैं प्रेसिडेंट CTF प्रेसिडेंट हैं, एंड आप एसोसिएट प्रोफेसर भी हैं कॉलेज की, आपका सहयोग हमें मिलता रहता है, थैंक यू वेरी मच. डॉक्टर सुरेश पचौरी CTF सेक्रेटरी, थैंक यू वेरी मच सर, आप हमेशा सपोर्ट देते हैं, महिला समानता की बात कर रहे हैं, हम मानते हैं कि बिना एक मेल के सहयोग के डेफिनेटली वो समानता, वो इक्वलिटी समाज में जिसकी हम बात करते हैं आ नहीं सकती, आप हमारे साथ उस फैक्टर की तरह, एक सपोर्टिंग फैक्टर की तरह हमेशा रहते हैं, थैंक यू वेरी मच. थैंक यू करना चाहूँगी डॉक्टर पूना मिश्रा, डॉक्टर उषा पाठक, डॉक्टर रश्मि बहल का, रूपाली बहल मैम का, थैंक यू वेरी मच मैम हमें ज्वाइन करने के लिए. मैं अब अपने ही कॉलेज की बहुत ही मृदुभाषी हमारी सीनियर मोस्ट मैम डॉक्टर सुहासिनी श्रीवास्तव का थैंक्स करना चाहूँगी, वो मोटिवेट करती हैं, इंस्पायर करती हैं कुछ अच्छा करने के लिए, इस तरह की एजुकेशनल एक्टिविटी को कॉलेज में होने के लिए, थैंक यू वेरी मच मैम. साथ ही मेरी सारी सहयोगी डॉक्टर अर्शना सिंह, डॉक्टर शोभा, डॉक्टर ऋतु, डॉक्टर चेतना का थैंक यू वेरी मच. फैकल्टी मेंबर्स नालंदा कॉलेज ऑफ एजुकेशन की सारे फैकल्टी मेंबर्स जो हमसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली जुड़े हैं उन सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर, थैंक यू वेरी मच. एंड लास्ट अभी नहीं है, आज इस 4 दिवसीय व्याख्यानमाला की श्रृंखला को साकार रूप देने और हम सभी को इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर एकत्रित करने का श्रेय अगर किसी को जाता है तो डॉक्टर विनीता चौधरी एंड डॉक्टर रीना तिवारी को. मैम आप दोनों का कॉम्बिनेशन या आप दोनों की बॉन्डिंग ऐसी है कि जब कुछ करती है तो कुछ नया क्रिएट करती है और वो हम सब के लिए बहुत फ्रूटफुल होता है, बहुत बेनिफिशियल होता है, थैंक यू वेरी मच मैम आप दोनों का, थैंक यू. एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे स्टूडेंट जो बैकबोन कहे जाते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी का, इंस्टीट्यूशन का, स्कूल कॉलेजेस का, थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स बीइंग विद अस, स्टेइंग विद अस इतने लंबे टाइम के लिए, हमें सुना तो आपका पेशेंस बहुत था, थैंक यू वेरी मच बीइंग विद अस. थैंक यू ऑल जिनका नाम मैं यहाँ नहीं ले पाई हूँ जुड़ने के लिए इस कार्यक्रम को,
सेकेंड डे के कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए थैंक यू। एंड कल चार दिवसीय व्याख्यान माला के तृतीय दिवस पर हम सभी इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर फिर से उपस्थित होंगे। इसी कामना के साथ आपकी ये शाम, आपका शेष दिन शुभ हो। धन्यवाद। थैंक यू सो मच डॉक्टर लीजान किवान मैम, थैंक यू सो मच। रेखा ओझा मैम, आपका बहुत धन्यवाद। और साथ में मैं जोड़ना चाहूंगी अपने विद्यार्थियों के लिए, जिस तरह से आज गुरुदेव के बारे में बताने के लिए हमारे बीच में विश्व भारती से डॉक्टर रेखा ओझा मैम जुड़ी हुई थी, उसी प्रकार कल महात्मा गांधी के शैक्षिक दर्शन और NEP 2020 के संबंध में अपने विचारों को प्रस्तुत करने के लिए गुजरात विद्यापीठ से डॉक्टर महेश दीक्षित हमारे साथ जुड़ेंगे, गुजरात विद्यापीठ अहमदाबाद, जो कि महात्मा गांधी की जो एक सोच है, जो एक शैक्षिक दर्शन है, उसका एक वास्तविक स्वरूप है, क्योंकि वो उसके पहले वाइस चांसलर भी थे। थैंक यू सो मच डॉक्टर रेखा ओझा मैम, डॉक्टर रश्मिधर मैम, डॉक्टर सविता रावत मैम, डॉक्टर सुरेश पचौरी सर, ऑल माय डियर कोलीग्स एंड फैकल्टी मेंबर्स एज वेल एज डियर स्टूडेंट्स। ये व्याख्यान माला आप लोगों के लिए आयोजित की जा रही है और आप इसको बहुत इंटरेस्ट से सुन रहे हैं, इसी में इस व्याख्यान माला की सफलता जो है वो निर्भर करती है। थैंक यू सो मच रेखा ओझा मैम, थैंक्स अ लॉट एंड ऑल रिस्पेक्टेड टीचर्स, थैंक यू। सभी सीनियर टीचर्स को नमस्कार, प्रणाम, थैंक यू मैम फॉर ज्वाइनिंग। आप सभी के सहयोग से ये कार्यक्रम जो है वो निरंतर सफलता की ओर सभी का हार्दिक धन्यवाद। अपने सभी साथियों के नाम अगर हम नहीं ले पाए हैं तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं, पर मुझे लगता है कि हमारे सभी जो सहयोगी हैं जो हमारे साथ आज जुड़े, DAV के, DWT के और नालंदा कॉलेज के एजुकेशन के, आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। विशेषकर पूनम मिश्रा मैम, पाचक मैम, रूपाली मैम, संदीप सर, शोभा मैम, सुहासनी मैम, चेतना थापा मैम, ऋतु डंगवाल मैम, मैं अगर किसी का नाम भूल रही हूँ तो मुझे क्षमा कीजिएगा। आप सभी का हृदय से धन्यवाद इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए और सभी विद्यार्थियों को भी। तो कल आप अवश्य जुड़े, कल महात्मा गांधी के संदर्भ में आप सुन पाएंगे विचार एक बहुत ही प्रमुख शिक्षाविद डॉक्टर महेश नारायण दीक्षित से। थैंक यू विनीता मैम, थैंक यू मैम फॉर टेक्निकल सपोर्ट। यस, थैंक यू मैम, द टेक्निकल सपोर्ट वाज रियली गुड। ओके, इट वाज रियली गुड। थैंक यू स्टूडेंट्स, एवरीवन स्टूडेंट्स ऑफ ऑल द कॉलेज फॉर लिसनिंग, है ना। थैंक यू डियर स्टूडेंट्स। ओके, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू।